देखो कैसे यह लड़का गुस्से से लड़कों को गाली देता है और कहता है कि जो हश्र इस आम का किया है ना, तुम्हारा भी यही हाल होगा। और गुस्से से मौलवी की तरफ आता है। तब मौलवी कहता है कि भाई साहब इतना गुस्सा क्यों हो रहा है। तब लड़का कहता है कि भाई साहब ये देखना, ये कितना अच्छा आम है। तब मौलवी जल्दी से आम को काटता है और कहता है कि ये तो बहुत अच्छा है। तब लड़का कहता है यही तो, सालों ने नाली में डाल रखा है।